क्या आपने कभी मजदूरों को कंक्रीट के मिश्रण में बर्फ डालते हुए देखा है और सोचा है कि ऐसा क्यों करते हैं? ये थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत ही अहम वजह होती है। गर्मियों में जब कंक्रीट तैयार किया जाता है तो उसमें हाइड्रेशन नाम की एक रासायनिक प्रक्रिया होती है। ऐसे में वे एक खास तरीका अपनाते हैं जिसे बैकफायर कहते हैं। इस तकनीक में फायर फाइटर आग के रास्ते से थोड़ी दूर पर खुद से एक छोटी आग लगाते हैं। ये आग वहाँ की सूखी घास और पत्तों को जला देती है। फिर वे इस आग को तुरंत बुझा देते हैं, जिससे उसकी मजबूती पर असर पड़ता है। यही वजह है कि बर्फ का इस्तेमाल किया जाता है। बर्फ कंक्रीट को ठंडा रखती है और हाइड्रेशन प्रक्रिया को धीमा कर देती है। इससे तापमान संतुलित रहता है और कंक्रीट मजबूती से जमता है, जो लंबे समय तक टिकाऊ रहता है।